ये एलजी कंपनी का विंडो एसी है और इससे पहले ये एसी कहीं और लगा हुआ था। जहां पर एसी लगा हुआ था वहां से कस्टमर एसी को खोल के घर पे लाके रख दिया लगभग 1 साल के लिए। फिर कस्टमर एसी को इंस्टॉल करवाया, उसके बाद एसी में लाइन दिया। लाइन देने के बाद एसी कूलिंग तो कर रहा है लेकिन बहुत ही कम कर रहा है। अभी एसी के अंदर लाइन दिए हुए एम्पियर देखिए 3.5 एम्पियर लेके चल रहा है, जबकि इसको 6 या 7 या 8 तक भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं, इतना एम्पियर लेके चलना चाहिए इसको। इसके अंदर से हवा तो आ रहा है लेकिन हल्का हल्का ठंडा हवा आ रहा है, कूलिंग ना के बराबर है। एसी को कैबिनेट से बाहर निकाल कर रख ली है और अब इसके अंदर लाइन दिया है तो देखिए इसके पाइप पे आइस आ रहा है और आइस आने का मतलब इसमें से गैस निकल गया। कस्टमर को बोल रहे इसमें से गैस लीक हो गया तो कस्टमर बोला गैस लीक हुआ तो महका कहां? अब बताइए महकना जरूरी है? लेकिन कस्टमर एक ही बात का रट्टा मारे हुए, गैस निकला तो महकना चाहिए ना भैया। अब बताइए यहाँ पर हम क्या करें? कस्टमर को सारा एस्टिमेट बताने के बाद हम यहाँ से निकल गए, लेकिन हमको नहीं लगता जो कस्टमर एसी को बनवाएगा।